आनंद मेरे बाबू मुझसे गलती हो गई प्लीज फोन उठा लो ना। आनंद मेरे बाबू मुझसे गलती हो गई प्लीज फोन उठा लो ना। आनंद भाई आपके नाम का रिंगटोन बना दिए हैं चैनल पर, तो आपको रिंगटोन अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम आपके नाम का अलग अलग डिज़ाइन में रिंगटोन बना कर लाएंगे। धन्यवाद।